ਹੁਣ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈਗਾ ਡੂ ਐਜ਼ ਆਈ ਸੇ ਯੂ ਨੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਜੋ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ ਆਈ ਐਮ ਸੈਟਿੰਗ ਐਨ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨ ਫਰੋਮ ਆਲ ਆਫ ਯੂ ਰਾਈਟ ਮੈਂ ਇੱਕ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨ ਇੱਥੇ ਸੈਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਦੈਟ ਯੂ ਵਿਲ ਆਲ ਡੂ ਵਟ ਆਈ ਐਮ ਆਸਕਿੰਗ ਯੂ ਟੂ ਡੂ ਰਾਈਟ quickly follow the instructions that I am going to give you okay fold the paper into half right tear the first left right fold the paper again right fold the paper again and this time tear off the right fold the paper again right and tear off the left and done pakad lo apne apne haath so it's right left right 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 left right done everyone ho gaya ji sare ne paad litta chalo hun mainu ek gal dasso how many of you tonne to aise jinne bhi sare baithe ho kinne ko sure hege ho ke jab apa ek kagaz kholange right te tuhanda paper mera paper bilkul ikko jaisa lagega how many of you are sure that you know your paper would look the same like mine right on a show of a hand just raise it a little so we have about 1 2 3 ena di shakla yaad kar lena 4 and 5 right so first and foremost all these 5 people please open your papers only these 5 okay दिखाओ की कितना की जे मैम कुछ और ही पास चलो हूं वो खा दो सर कुछ हो रही सर भी मास्क बना सर के और हूं मैं पूरा ही बच्चा बन के जा रहा हूँ हाँ जी ओके सो यू नो बाय थैंक यू सो मच माय क्वेश्चन टू एवरीवन आउट हियर राइट क्यों होया मतलब यू नो आई हैव सेट एन एक्सपेक्टेशन के सारे दा कागज जड़ा हैगा है वो मेरे वर्गा दिखना चाहिदा है व्हाई एवरी पेपर लुक डिफरेंट क्यों क्यों पेपर सारे डिफरेंट लग रहे हैं सुना तो वही था दिया भी वही था मैं सुना तो वही था कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन गैप हां सब फिर की थे कम्युनिकेशन गैप किथे सी थिंकिंग लेवल दा एक सेकंड सर वांट्स टू से प्रैक्टिस और डिफ्रैक्टिव दा एक गाता जो कागज है गैप फाड़ना है गैप लेफ्ट राइट लेफ्ट एदी विच केडी कोई प्रैक्टिस में कोई की मतलब गैप बिटवीन डिलीवरी एंड ग्रास्पिंग देयर इज अ गैप बिटवीन डिलीवरी एंड ग्रास्पिंग ओके होल ओनली लिसनिंग बट नॉट विजुलाइजिंग इट only listening not visualizing it okay four way of thinking is different way of thinking is different four left right over left right left mera left mera right lekin timely unhe apply nahi kar sun le yaar timely main phir kya hai left right left you know phir matlab haan ji करण दे में थोड़ा टाइम ज्यादा लग गया करण दे विच हां तो अगले वाला स्टेप फिर वो मिसअंडरस्टैंडिंग सो यू नो इट लुक एट इट फ्रॉम एन ऑर्गेनाइजेशन पॉइंट ऑफ राइट दिस इज हाउ एज मैनेजर्स और एज लीडर्स और एज फॉलोअर्स किते भी पासे अपने आप नु रख लो अगर तुसी इंस्ट्रक्शंस लेंदे हो ता भी एनु देखो अगर इंस्ट्रक्शंस देंदे हो ता भी एनु देखो यू नो व्हाट हैपेंस इन एन ऑर्गेनाइजेशन इज के असी या साडा बॉस जब सानू इंस्ट्रक्शंस देंदा हैगा है राइट अगर मैं एक टीम नु इंस्ट्रक्शंस दे रही हां मैं एक आउटकम कोई एक्सपेक्ट कर रही हां इफ आई एम टेलिंग मोस्ट ऑफ द टाइम द आउटकम दैट टर्न्स आउट इज लाइक दिस why is it like this all the reasons that you have said is correct right
one lead reason where you missed out is that, you know, nobody asked a question. Nobody asked for a clarity. Nobody even stopped me in between to check with me, madam, you know, or go slow, I am not getting it, or which left or which right, madam, from this side of the paper or that side of the paper. That's exactly what happens in our organizations. And then we get into a blame game, right? If I am a manager, I will say, ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਸਮਝ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਈ ਸੀ ਕੰਮ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਰਾਈਟ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਕੀ ਕੰਮ ਹੈਗੇ ਹੋ ਸਾਰੇ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਕੰਮ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਏ ਹੋ ਰਾਈਟ ਇਫ ਆਈ ਐਮ ਯੂ ਨੋ ਦੈਟ ਇਹਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਤਾਂ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੋਂ ਫੜਨਾ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੀ ਇੱਥੋਂ ਫੜੋ ਉੱਥੋਂ ਫੜੋ ਉੱਥੋਂ ਫੜੋ ਖੁਦ ਨੇ ਤੂੰ ਆਉਂਦਾ ਐਕਸਪਰਟ ਹੈਗੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਸਮਝ ਯੂ ਨੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵਾਟ ਯੂਰ ਸਬੋਰਡੀਨੇਟ ਫੀਲਸ You know, and that's how your manager feels. Galti kidi hai ki? Kisi ek bande di galti hai ki? Is manager at fault? Is the manager only at fault? No. Right? Is the team only at fault? No. You know where the gap lies? Of not asking questions. You know, when we work in organizations, asking questions becomes very, very important. Kyunki jab assi questions puchne hai gaya na, that gives us clarity. That gives us clarity ki main samjhya ki gal hai. Lekin ek gal daso, in organizations, why don't we ask questions? Why did you not ask questions? Why did people not ask questions? Why? Hesitation is a one lead, you know, reason for that. There's a lot of hesitation. Hesitation for what? Hesitation kis gal di hondi hai? हम कई बार सामने वाले को हमारा व्यू सही लगे ना लगे हम पहले से अज्यूम करके बैठ जाते हैं हैं राइट वो सोच मैं दोबारा पूछे ने सोचना पागड़ी गई गल समझ आती नहीं कोई एक बार विच नो गलती करना लुक्स इजी देन आस्किंग अ क्वेश्चन बट हाउ मच ऑफ रिसोर्सेज गो वेस्ट हाउ मच ऑफ टाइम गो वेस्ट यू नो व्हेन यू डोंट आस्क क्वेश्चन ओनली बिकॉज यू आर हेजिटेंट ओनली बिकॉज द पीपल शुड नॉट फॉर्म ओपिनियन अबाउट यू ते आपा सवाल नहीं पूछते हैगे और नुकसान पहले मेरा फिर दूजे सामने वाले का एंड ऑन अ ब्रॉडर हेड द ऑर्गेनाइजेशन एज अ होल हुण गलती दोनों जगह यू नो एज एन इम्पलॉई एज यू नो अ टीम मैंबर मैनू लगता हैगा कि यू नो मैं पूछना चाहिए कह दिता हूँ बिजी है सर इन्हें तो इंपॉर्टेंट है जल्दी जल्दी काम करें इंस्ट्रक्शन दी है तो यू नो मतलब हूँ दोबारा पूछा सर समझ नहीं है मतलब सोचेंगे मैं बेवकूफ हैगा बुद्धि मोटी हैगी राइट दैट्स वन थिंग एंड एज अ टीम लीडर राइट यू नो डू वी गिव वाई माई इंप्लॉई फील्स लाइक दिस डोंट यू थिंक ए भी मेरी ओनरशिप हैगी है कि मेरे इंप्लॉई नू इन्ना कॉन्फिडेंस ही नहीं हैगा कि दोबारा सवाल मेरे को पूछ लें यू नो लाइफ वी गेट ऑल कन्फ्यूज विद थिंग्स बट मैनू वो प्लेटफॉर्म ते देना है ना कि जेड़ा मेरा टीम मेंबर हैगा है वो इन्ना ते कंफर्ट फील करे कि मेरे तक आके अपनी गल ते कह दे पुट अक्रॉस दी क्वेश्चन टू मी एज टू हाउ दिस नीड्स टू बी डन आई एम सॉरी क्यों डर हैगा सो दैट मीन्स देर इज अ गैप यू नो दैट एग्जिस्ट इन यू नो आर ऑर्गेनाइजेशन एंड हाउ कैन वी फिल दैट गैप यू नो व्हेन वी से दैट यू नीड टू आस्क क्वेश्चंस There are two types of questions that you can ask, right? One kind of a question is called a close-ended question. You know what is a close-ended question? Close. नहीं क्लोज एंडेड क्वेश्चन वो होता है जिदा जवाब सिर्फ हाँ या ना विच होता है मैडम यू क्विकली गो रन एंड ग्रैब अ पीस ऑफ स्टेशनरी जल्दी से और मतलब दिखना नहीं चाहिए कोई लफाफा ले जाओ लफाफे में छुपा के लेके आ जाना जस्ट गो एंड गेट इट एनी पीस ऑफ स्टेशनरी यू गो एंड गेट इट जस्ट वन पीस क्विकली राइट सो देयर इज वन काइंड ऑफ क्वेश्चन विच इज कॉल्ड अ क्लोज एंडेड क्वेश्चन एंड देयर इज अ डिफरेंट काइंड ऑफ अ क्वेश्चन विच इज कॉल्ड एन ओपन एंडेड क्वेश्चन कैन यू टेल मी इन अ सिचुएशन के क्लोज एंडेड क्वेश्चन की होया और ओपन एंडेड क्वेश्चन की होया इट नीड्स इलेबोरेशन राइट वी नीड टू इलेबोरेट इट सो यू नो जब मैं किसी नु कोई पीस ऑफ इंस्ट्रक्शन दे रहा हूँ या जब मैं कुछ कह रहा हूँ यू नो व्हाट वी डू इज व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चंस डू वी आस्क की
कैसे किया जाए सर, कैसे एक व्हाट जनरली वी डू, नो नो नो, व्हाट जनरली वी डू इज व्हाट इज द वन क्वेश्चन दैट वी आस्क, समझ आ गई इज वन क्वेश्चन दैट वी आस्क, समझ आ गई, हो जाएगा, यू नो विच इज अ क्लोज एंडेड क्वेश्चन, यू डोंट लीव द पर्सन विद अ चॉइस टू आस्क क्वेश्चन, यू नो बेचारा, समझ आ गई, नहीं सर, इट्स नॉट अ इनसाइड.